फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रकाश और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को थैंक यू कहना चाहूँगा क्योंकि हमारे चैनल पे 1500 लोगों की फैमिली हो चुकी है और थैंक यू सो मच। फिर से मैं जा रहा हूँ सुदामडी रेलवे स्टेशन और अभी मैं हूँ, पीछे देख सकते लाइन है, पीछे ये डोली देखिए और इधर कुछ ओपन माइंस है। हम आ गए सुदामडी रेलवे स्टेशन पे और ये जो रेलवे स्टेशन है इसका पहले भी एक वीडियो है मेरे चैनल पे, देखिए कुछ इस तरह का यहाँ पे स्टेशन है। ये जो ब्रिज देख रहे हैं ये नया ब्रिज बना है, पहले नहीं था और वो उधर तक है। यही जो सुदामडी रेलवे स्टेशन है इसके 3 प्लेटफॉर्म है, जिसमें मैं इस वक्त हूँ वो 1 नंबर प्लेटफॉर्म है और उधर 2 और वो सबसे लास्ट वाली 3 नंबर प्लेटफॉर्म है। और इधर आगे जाने पे मिलेगा दामोदर रिवर। अभी ट्रेन आ गया था यहाँ पे तो इसलिए हम लोग उधर रुक गए थे। अब हम जा रहे हैं दामोदर तरफ। चलिए आपको दामोदर का सीन दिखाते हैं।